Okay. So once again, welcome and welcome to the new chapter or new, sorry, new topic of this HMI. Okay, that is psychology of everyday actions. Okay, I think yesterday we have started this particular topic. What are the different things in this particular psychology of everyday action? The action which we perform on a daily basis. So what is the fact about those actions and what you know, how people think. How people think for each and every action. Okay, if you want to perform a single task, then what are the different you know, things which comes in our mind, and what are the different steps which occur actually, but we don't actually realize that these things are happening in our mind. Psychologically, we think all those steps. Okay, what we are going to learn now. Okay. So those actions are actually performed, but we don't realize that these things are happening. Okay, so we are going to learn about all this that is psychology of everyday action. Okay, how psychology, what psychology says about the action which we perform on a daily basis. Okay, so again, this is the concept of Norman Spicer only. Okay, so the psychopathology of everyday things and the psychology of everyday action. Psychopathology of everyday things, okay, whatever things and the product and the object we look and we go through in our daily basis and our daily routine. So what are the different facts? Okay, most of the time we found that those objects are not okay, those objects are not good, those are not usable. Okay, so we find ourselves frustrating, you know, we find people frustrating on those things, okay? And people don't understand how to use and how to interact that with that particular object. Okay, so that was about the psychopathology of everyday things, objects. Okay, but now we're going to learn about the psychology of everyday actions. Okay, so actually we have covered this particular slide, but I'm repeating this one because this is important also. Psychology of everyday action, and after that we have seven stages of action. When we perform any action, there are seven stages. It is completed in seven stages, different stages. Okay, that in order to understand those stages, actually we covered this particular slide. Okay, so how do people do things? Okay, if you want to lift this particular pouch, okay, from the surface, if you want to lift this particular pouch, then what you have to do? Okay, aapne bola sir maine aisa utha liya. Okay, aapne kya kiya? Kuch nahi, sirf aapne isko uthaya. But aapki jo psychology hai, jo psychology works a lot for you. Okay, uske liye jo na alag alag stages hote hain. Okay, so I know this is, you know, quite boring, but still it is in your syllabus and you have to learn this. Okay, अगर नहीं पढ़ेंगे तो समझ में आएगा नहीं, बाद में फिर देखते बैठेंगे पढ़ते बैठेंगे तो फिर वो चीज पल्ले नहीं पड़ेगी. सो दिस इज द टाइम वी कैन लर्न एटलीस्ट. ओके, तो क्या क्या है और क्या हम लोग एटलीस्ट कुछ पॉइंट भी अगर आ जाते हैं, सो दैट विल बी गुड फॉर यू पीपल आल्सो, सो दैट इफ यू रिमेंबर फ्यू पॉइंट देन आई थिंक यू कैन राइट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. ओके, सो दिस इज फर्स्ट स्लाइड इज शोइंग दैट हाउ डू पीपल डू दिस. ओके, इफ यू हैव बीन टोल्ड टू to pick this particular pouch from the surface, okay, then you will lift this pouch in this way. ठीक है, आपने उठा लिया, आपको बोलेंगे तो छोड़ दो, तो आपने इसको छोड़ दिया. ठीक है, सो कुछ भी काम करने के लिए अगर आपको बोला कि you can do the things, you can perform the task in this way. Okay, आपको बोला कि मास्क पहनो, तो आप लोग ने मास्क पहन लिया. Okay, so ये करने के पीछे what are the different stages and what are the different things which actually occur. Okay, but we don't actually realize this thing. So now let us understand. Humans first respond to the poor design is self-blame. Okay, if I'm not able to use this particular mask, okay, मैं इसको ऐसा पहन रहा हूँ, ऐसा पहन रहा हूँ. ठीक है, so मैं इसको मुझे नहीं मालूम इसको मुझे कैसे यूज करना. ठीक है, so very first thing is that human blame him or herself. Okay, ह्यूमन सबसे पहले अपने खुद को ब्लेम करता है कि हो सकता है मुझे इसको यूज करके नहीं आ रहा है. आई थिंक सो. ओके, तो सबसे पहला जो ब्लेम होता है वो खुद पे होता है. ठीक है, इफ द पर्सन इज जेन्युइन, वी फील इनकॉम्पिटेंट टू यूज द प्रोडक्ट. ओके, एंड हमको ऐसा लगता है कि यार आई थिंक ये मुझे नहीं आता यूज करके. ठीक है, तो सेल्फ ब्लेम, हम लोग उसको ट्राई करेंगे, आपने इसको यहाँ पे रखा, छोड़ दिया, वो नीचे गिर गया, फिर आपने यहाँ पे रखा और छोड़ दिया तो फिर नीचे गिर गया. ओके,
So you do what you do trial and error. I'm just taking one example only. Okay, you can take many examples. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपका ये पाउच है, सो पाउच को उसको ओपन करना, आई विल फाइंड दैट वेयर फ्रॉम वेयर आई कैन ओपन इट। ओके आई डू, अगर इसको मैं ओपन नहीं कर पा रहा हूँ, ओपन किया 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 नहीं ओपन हो रहा है, सो आई विल थिंक दैट के आई थिंक आई कैन नॉट ओपन बिकॉज आई डोंट हैव दैट मच अमाउंट ऑफ लिटरेसी दैट आई विल ओपन दिस पर्टिकुलर पाउच। ओके सो दिस थिंग मे हैपन फर्स्ट एंड देन आफ्टर यू विल डू सम ट्रायल एंड एरर। ठीक है, आपने इसको यहाँ से ओपन किया, आपने हथौड़ी मारा इसके ऊपर, ठीक है, यू विल अप्लाई सम सॉर्ट ऑफ इंटेलिजेंस। दिस इज जस्ट एन एग्जाम्पल, यू विल थिंक दैट कि सर हाउ, यू डोंट नो हाउ टू ओपन इट। ओके और अ पर्सन, एवरीवन नो दैट हाउ टू ओपन एनी पाउच, और इफ यू व्हेन पर्सन लुक एट दिस पर्टिकुलर पाउच देन ही विल कम टू दैट दिस इज द चेन एंड यू कैन ओपन इट इन दिस वे। ओके सो दिस थिंग इज आल्सो पॉसिबल बट वी आर जस्ट टॉकिंग दैट अ कॉमन मैन इज अ पर्सन हैविंग डिफरेंट लेवल ऑफ इंटेलिजेंस कंसीडरिंग। ठीक है सो वी डू ट्रायल एंड एरर मेथड, हम लोग ट्राई करते हैं, कहाँ से ट्राई किया, मैं इसको खींचा खींचा, ये चेन को मैं खींचा, नहीं हो रहा ओपन, ऐसा किया ओपन नहीं हो रहा। सो हम लोग ने ट्रायल एंड एरर किया, उसके बाद में अगर हम फेल होते हैं तो मैं अपने आस पड़ोस में किसी को पूछता हूँ कि भाई इसको ओपन कैसे कर रहे, यू नो हाउ टू ओपन दिस पर्टिकुलर पाउच, सो बोलेगा कोई बोलेगा नहीं पता, सो दिस वे इट विल गो डाउन। When they to give up, you will refer the user manual. The product के साथ भी user manual आए, you will go through that particular user manual and you will find कि how to open this particular pouch. Okay? So एक चीज़ हो सकती है। I'm just taking one example. Again, I'm taking this example. Okay? So it may apply to anything. ठीक है? कुछ भी पे apply हो सकता है। For example, you have that particular mouse. Okay? You have a computer. You have laptop. Okay? You have the intercom. टेलीफोन, ओके कुछ भी हो सकता है। ओके सो दिस इज ऑल अबाउट दी एक्शंस एंड आफ्टर दैट लास्ट में क्या होगा, विल कॉल द कस्टमर। सो दिस इज जस्ट अ एग्जांपल व्हिच हैज बीन गिवन फॉर यू पीपल, हाउ डू पीपल डू दिस। ओके पहले खुद को सोचेगा, फिर कुछ सोचेगा कि यार प्रोडक्ट मैं यूज नहीं कर पा रहा, फिर कुछ ट्राई करेगा, फिर फेल हो जाएगा तो फिर अपने आसपास में लोगों को पूछेगा, उसके बाद में यूजर मैनुअल अप्लाई करेगा, देखेगा फिर कस्टमर केयर को फोन करेगा या किसी का एक अपॉइंटमेंट बुक करेगा कि भाई यू जस्ट कम एट माय होम एंड डू एंड जस्ट अंडरस्टैंड मी हाउ हाउ टू यूज दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट। ओके सो ये चीजें होती है, हाउ डू पीपल डू थिंग्स इफ ही और शी इज परफॉर्मिंग सम टास्क देन हाउ द ह्यूमन इज डूइंग। ओके नाउ कम टू दैट पर्टिकुलर पार्ट दैट इज साइकोलॉजी ऑफ एवरीडे एक्शन। एक्चुअली मैंने कुछ स्टेटमेंट जो मुझे अच्छे दिखे एंड यू कैन यूज दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इन ऑर्डर टू राइट द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन, सो मैंने इसको मेंशन कर लिया। ठीक है तो एक बार थोड़ा गो थ्रू कर लेते हैं। वी मेक एवरी एफर्ट टू लर्न द प्रोडक्ट बिकॉज ह्यूमन हैव द टेंडेंसी टू बिलीव दैट द न्यू प्रोडक्ट इज बियॉन्ड देयर लेवल ऑफ एक्सपर्टीज एंड दे हैव टू मेक an effort to understand it. So if anything comes in your hand, okay, so you will what you will do, you will apply some sort of efforts. Okay, आप कुछ efforts लगाएंगे, कुछ मेहनत करेंगे इसको खोलने के लिए, इसको use करने के लिए, इससे interact करने के लिए। Also, human ha also have the tendency to compare themselves. Okay, कंपेयर देमसेल्फ विद इफ यू विल थिंक दैट कि हाँ वो एक्स वाई जेड पर्सन जो मेरा दोस्त है उसके पास, उसने भी तो पाउच ले लिया उसको ओपन किया उसने, ओके मैं इसको ओपन क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। सो दिस इज द साइकोलॉजी व्हिच इज गोइंग ऑन इन अ माइंड। ओके आदमी के दिमाग में साइकोलॉजी चलती है। इफ द प्रोडक्ट हैज अ गुड मार्केट वैल्यू बट दे आर नॉट एबल टू फिगर इट आउट, अच्छी है रेटिंग 5 out of 5 है बट मैं इसको ओपन नहीं कर पा रहा हूँ, सो व्हाट द ह्यूमन विल फील, ह्यूमन विल फील इनकम्पिटेंट टू यूज दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट। ओके दिस इज द यू नो ये साइकोलॉजी हमारे दिमाग में चल रही है, एक एक करके पॉइंट हम लोग पढ़ रहे हैं, तो ये साइकोलॉजी हमारे माइंड का एक सिंपल क्या बोलेंगे इसको स्टेटमेंट है। ओनली आफ्टर वी हैव ट्राइड एवरीथिंग अंडर द सन एंड द मार्केट रिव्यूज आर बैड वी टेंड टू ब्लेम द प्रोडक्ट। ठीक है यूजुअली ऐसे होता है, लास्ट में क्या करते हैं प्रोडक्ट को ब्लेम करते हैं कि प्रोडक्ट, जैसे कि वॉशिंग मशीन के केस में हम लोगों ने प्रोडक्ट को ब्लेम किया, द पर्सन हु बॉट दैट पर्टिकुलर वॉशिंग मशीन हैज ब्लेम द वॉशिंग मशीन इटसेल्फ के भाई ये मैं यूज नहीं कर पा रहा हूँ, उसने क्या कॉल, हालांकि ऐसा था वॉशिंग मशीन वॉज नॉट फॉल्टी, इट
इट वॉज वर्किंग फाइन, बट इसने मतलब इसने उसका उतना लेवल ऑफ एक्सपर्टीज नहीं था, या फिर आप उसको बोलना चाहिए कि उतना इंट्रैक्शन अच्छा नहीं था, उतना मतलब जो भी उनका इंटरफेस उतना अच्छा नहीं था, इसके लिए वो नहीं हो पाया। ओके सो एक सेकेंड, सॉरी। सो फाइनली क्या होता है, फाइनली वी ब्लेम द प्रोडक्ट दैट दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट, इन द केस ऑफ वॉशिंग मशीन वी वर टेकिंग एग्जांपल, वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट द वॉशिंग मशीन ओनली। सो वॉशिंग मशीन नहीं थी अच्छी, हालांकि स्विच ऑन किया फर्स्ट टाइम, बट इट वाज चेकिंग द टेंपरेचर, वी हैड अ डिस्कशन ऑन इट दैट जैसे ही भाई साहब ने पहले स्टार्ट किए थे वॉशिंग मशीन, तो क्या हुआ था, वॉशिंग मशीन स्टार्ट हुई थी, लेकिन वो इट वाज चेकिंग फॉर द टेंपरेचर ऑफ द वॉशिंग मशीन, पानी का टेम्परेचर की वो हर चीज चेक करके उसके बाद में स्टार्ट होती है। बट बिफोर स्टार्टिंग ओनली द पर्सन हैज अगेन प्रेस द स्विच ऑन बटन, तो स्विच ऑफ हो गई। ओके सो एक्चुअली द थिंग्स हैपन इन दिस वे। ओके और यहाँ भाई साहब ने समझे कि ये जो वॉशिंग मशीन है, अगर कोई दूसरा होता तो क्या सोचता कि आई एम इनकम्पिटेंट टू यूज द प्रोडक्ट। ओके बट फ्यू पीपल थिंक दैट के नहीं, ये प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, मशीन अच्छी नहीं है, और आई वांट टू गेट माय रिफंड बैक। ओके तो उसने फिर ब्लेम किया, कंप्लेन किया, और कंप्लेन फाइल करके फिर अपना रिफंड वगैरह मांगा जो भी, और उसने फिर रिव्यूज वगैरह भी बैठ डाला। ठीक है सो दीज आर दी साइकोलॉजिकल थिंग, यू नो साइकोलॉजिकल जो स्टेटमेंट होते हैं, साइकोलॉजिकल सिचुएशन ऑफ यू नो डिफरेंट पीपल। ओके सो जो हमारे एक्शन जो परफॉर्म होते हैं एवरी डे के, तो उसकी भी जो साइकोलॉजी होती है, सो दैट वी आर लर्निंग। ठीक है so these are the few statement which has been given. Okay now this is important. Okay just focus on this particular orange statement which is there at the top, that is our aim should not be to make human adapt to our product. Okay just understand this statement, this is very very important one, and you will easily understand, because as a designer you have to implement this in your life. Okay आपको ये चीज अपने अंदर लाना पड़ेगा, then only you can get the you know you can get the good reputation also, you can get good product. Okay if you'll get good product, then your company will rise, and your company will rise, and you will also rise. Okay because if you are going to decide that you want to be the designer, you want to be the UI UX designer, and if you want to go in this particular field, then you need to adopt this particular statement in your life also. Our aim should not be to make human adapt to our product. ह्यूमन जो है, जो कस्टमर्स है, द एंड यूजर्स। ओके पीपल यूज टू से दिस थिंग बट आई डोंट फील दैट, बट पीपल से के जो कस्टमर होते हैं भगवान होते हैं, ऐसा वो लोग स्टेटमेंट अपना बोलते हैं। ओके तो आवर एम शुड नॉट बी टू मेक ह्यूमन और द कस्टमर अडैप्ट आवर प्रोडक्ट। ओके यानी ह्यूमंस को, कस्टमर को हमारे प्रोडक्ट को समझने, मतलब को हमारे प्रोडक्ट को अडैप्ट करना चाहिए, ऐसा नहीं है, बल्कि हमारे प्रोडक्ट ऐसे होने चाहिए इंस्टीट्यूट टू बिल्ड प्रोडक्ट्स दैट कैन अडैप्ट टू द ह्यूमंस। ओके हमारे प्रोडक्ट ऐसे होना चाहिए जो हमारे ह्यूमंस को बिल्कुल फिट आ जाए। ठीक है तो ये ऐसे इसको हम लोग रख सकते हैं। ठीक है तो जैसे फॉर एग्जांपल, अगेन वही हम लोग एग्जांपल लेते हैं, सो दिस पर्टिकुलर कंपनी हैज गिवन दिस चेन टू ओपन दिस पाउच। ओके सो दे हैव गिवन अ वेरी सिंपल इंट्रैक्शन मैकेनिज्म विद दिस पर्टिकुलर पाउच। ओके तो ये पाउच के साथ में उन्होंने क्या दिया है, सिंपल एक चेन दिया है, तो हाउ टू ओपन, एक छोटा सा बच्चा भी इस पर्टिकुलर पाउच को ओपन कर सकता है। ठीक है सो दे हैव गिवन अ वेरी सिंपल मैकेनिज्म टू ओपन दिस पर्टिकुलर पाउच। ओके इफ समवन हैज गिवन, चलो किसी ने अच्छी टेक्नोलॉजी है, न्यू टेक्नोलॉजी है, तो हम लोग क्या करें, यहाँ पर एक छोटा सा बटन लगाए, एक बटन दबाया तो आपका क्या हो गया, आपका पाउच ओपन होके आ गया। ठीक है सामने इफ समवन कैन नॉट फाउंड दिस पर्टिकुलर पाउच और द बैटरी एंड्स, ओके उसकी बैटरी खत्म हो गई, ओपन हो रहा है कुछ मैकेनिज्म है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिज्म, एंड इफ दैट इज नॉट वर्किंग, इफ दैट फेल्स, देन व्हाट विल बी, जो अंदर जो आपका जो मटेरियल है, जो चीज रखी है अंदर, वो तो अंदर के अंदर रहेगी ना, फिर आपको तोड़ना पड़ेगा। ठीक है
तो हमारे प्रोडक्ट ऐसे नहीं होना चाहिए कि यूजर को प्रॉब्लम आए उसको अडेप्ट करें, बल्कि हमारे प्रोडक्ट ना यूजर को फिट आ जाए, ऐसे होना चाहिए। ठीक है, सो द सेइंग द वेरी फर्स्ट स्टेटमेंट व्हिच इज इन फ्रंट ऑफ यू सेज दैट आवर प्रोडक्ट शुड बी यू नो आवर प्रोडक्ट शुड नॉट बी लाइक दैट, कि हम इसको ह्यूमन अडेप्ट करें। ठीक है, ह्यूमन प्रोडक्ट को अडेप्ट करें, बल्कि इंस्टेड ऑफ दैट वी हैव टू बिल्ड, वी एज अ डिजाइनर हैव टू बिल्ड द प्रोडक्ट दैट कैन अडेप्ट टू द ओके। सो यू हैव टू रिमेंबर दिस स्टेटमेंट, यू हैव टू इम्प्लीमेंट दिस स्टेटमेंट इन योर लाइफ, ओके, इन आवर लाइफ, ओके, वी हैव टू डू दिस थिंग बिकॉज वी ऑल आर द डिजाइनर राइट नाउ, बिकॉज वी आर लर्निंग दिस सब्जेक्ट, ओके, सो वी ऑल आर द डिजाइनर, ओके, सो एज अ डिजाइनर वी हैव टू इम्प्लीमेंट दिस प्रोडक्ट, इम्प्लीमेंट दिस स्टेटमेंट। व्हेन वी लुक एट द प्रोडक्ट वी शुड नो हाउ टू यूज इट विदाउट एनी एक्सटर्नल हेल्प। ठीक है, अगर मैंने किसी से पूछ लिया तो इस प्रोडक्ट के इंट्रैक्शन को हम लोग ने फेल कर देना चाहिए। ठीक है, इसका इंट्रैक्शन ही ऐसा होना चाहिए कि हमको किसी से पूछने की जरूरत ही ना पड़े। अगर किसी से पूछ लिए तो इसका जो डिजाइनर है वो तो उसका कुछ काम ही नहीं फिर, बिकॉज मैंने किसी एक्सटर्नल से हेल्प ले लिया। ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। द इंट्रैक्शन एंड द डिजाइन ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट और एनी प्रोडक्ट शुड बी इन सच अ वे दैट विदाउट एनी एक्सटर्नल हेल्प ही और शी शुड बी एबल टू यूज दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट। ओके, then only then we can say that the product is good. Okay, if it is not, then the product is not bad. Okay, the product is not good. We may be able to use it with the use it out of our experience or our intelligence. Okay, अपना दिमाग लगाओ, मैं अपना experience level लगाओ. Okay, how many times we have used this particular mechanism like opening anything, opening any box or any pouch using chain. Okay, you have done it many times. Okay, आपने बहुत बार आपने किसी भी बॉक्स को, किसी पाउच को, किसी भी चीज को आपने उसकी चेन्स वगैरह आपने ओपन की। ठीक है, सो ये आपके आपका एक्सपीरियंस है। ओके, इफ यू वांट टू ओपन समथिंग, ओके, इफ यू फाउंड समथिंग लाइक दैट, ओके, कुछ चेन तरह का अगर आपको दिखता है देन यू कैन इजीली से कि हाँ भाई ये चेन तो इसके लिए कुछ ना कुछ हैंडल होगा पकड़ने के लिए, तो ये हैंडल था इसको आपने लेके ओपन किया तो उसके। सो वॉट यू हैव यूज, यू हैव यूज योर योर एक्सपीरियंस, ओके, पास्ट एक्सपीरियंस आपने यूज किया। ओके, और ये इंटेलिजेंस लेवल, हाँ, ये दिस इज द ट्रैक, ओके, दिस इज द ट्रैक, ओके, वेयर दिस विल रन, ओके, तो ये यहाँ से ऐसे जाके ऐसे रन। ठीक है, सो यू हैव यूज योर इंटेलिजेंस लेवल ऑल्सो। ठीक है, सो विदाउट एनी एक्सटर्नल हेल्प यू मस्ट बी एबल टू यूज योर प्रोडक्ट, ओके, वॉट यू हैव बॉट, ओके, सो इफ यू कैन डू सो दैन दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट इज गुड, अदरवाइज दैट प्रोडक्ट इज नॉट गुड। Okay, so this is our saying, this is our psychological statement. Either way, we can call the design successful, otherwise, not. Okay, I hope you people are understanding what we have done in the psychology of everyday action. Samajh mein aa raha hai aap log ko? The things are very common and the things are very, you know, jisko hum log bolte hain. The things are like अगर एक तो statement अगर if you remember then you can write down the answer of the whole question. कुछ technical नहीं है, मतलब literally I'm saying there's nothing technical. Okay, you can just remember few points and you can write down the answer of all the questions. Okay, so this is all about the psychology of everyday actions. Okay, now we have next topic, that is seven stages of action. Okay, this is related with the action. Okay, so that So that's the reason seven stages of action is next to the psychology of everyday action. Okay. So when you talk about the action, it's a complete process. Okay, when you say things, then this is simple thing. Okay, this is a mask. Okay, so this is thing. Okay, I can say this is pouch. Okay, this is a thing. Okay, but when you say action, then action carries some stages. Action carries some process, one process, okay, behind the action scene. Okay, so if I say that I'm just lifting this particular mouse, okay, I'm just lifting this particular mouse from the surface, so it's an action. मैं आपको बोलूँ कि mouse उठाओ, ये क्या हुआ, एक action. अगर बोलूँ ये mouse, सिर्फ बोलूँगा सिर्फ mouse, so this is the thing, okay. But when I say कि you have to but just माउस को उठाओ, ओके, सो दिस इज एन एक्शन, ओके, सो ये भी आप लोग समझते हैं, ठीक है, सो एक्शन के अंदर क्या है, एक्शन के अंदर कुछ एक प्रोसेस है, तो आपको अगर इसको एक्शन को अगर परफॉर्म करना है, क्या बोला मैंने आप लोग को कि माउस उठाओ, ठीक है, माउस को पिक करो, माउस को लिफ्ट करो, ओके, सो इसके इसके अंदर जो एक्शन एक्शन के अंदर जो स्टेजेस है वो क्या क्या है, आई थिंक फर्स्ट
आपने क्या बोला? उठाने के लिए, उठाना है। कैसे उठाऊंगा? अपने मुंह से उठाऊंगा इसको। यू विल यूज योर इंटेलिजेंस लेवल कि हाउ टू पिक दिस पर्टिकुलर माउस फ्रॉम हैंड। ओके, हाथ से उठाऊंगा, ऐसे उठाऊंगा चिपक जाएगा हाथ पे? नहीं। अगेन यू विल यूज योर इंटेलिजेंस। कैसे उठाएंगे? योर फिंगर, रिवॉर्डेड विद द फिंगर्स। ओके, सो दिस फिंगर्स यू कैन यू यू कैन मेक इट। ऐसा करेंगे हाथ को, फिंगर्स को चिपक जाएगा और फिर उठा लेंगे ऐसा? नहीं। यू हैव टू होल्ड दिस पर्टिकुलर माउस विद द फिंगर। तो अगेन यू विल यूज योर इंटेलिजेंस लेवल। ठीक है, यू कैन पिक इट अप। ओके, लाइक दैट। अच्छा, जैसे ही उठाए वैसे ही आपको छोड़ देंगे? नो, यू हैव टू पिक दिस पर्टिकुलर माउस एंड यू हैव टू होल्ड इट। ओके, देखो ये सारी चीजें हमारे हमारे इसमें चल रही है। ओके, तो ये आपने इसको उठाया, उठाने के बाद में फिर आपको बोला गया कि इसको उठाए, अब कहाँ रखना है? दूसरी जगह पर रखना है। दूसरी जगह पर आपने इसको रख दिया। ठीक है, और रखने के बाद में इसको आपने इसको फिर छोड़ दिया और आप हट गए। ठीक है, सो दिस इज कंप्लीट। एक एक्शन को परफॉर्म करने के लिए यू हैव गॉट सो मच स्टेजेस। ओके, सो इतने सारे स्टेजेस आपको लगे। नाउ कम टू दिस पर्टिकुलर टॉपिक, दैट इज सेवन स्टेजेस ऑफ एक्शन। ओके, आई विल गिव सम टास्क टू यू पीपल इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर, देन यू नीड टू वर्क ऑन इट एंड देन वन बाय वन यू विल टेल। ओके, नॉर्म स्टेट दैट ह्यूमन एक्शंस हैव बीन हैव टू एस्पेक्ट, दैट इज एग्जीक्यूशन एंड इवैल्यूएशन। ओके, what you have been told, you have been told to take that particular mouse, okay, and place it somewhere else, okay. So that's it. So that is called as the execution, okay. यहाँ से मैंने उठा के उसको यहाँ पर रखा, so that's an execution, okay. But execution होने के बाद में you have to evaluate also whether the mouse is placed at this place space or not, okay. So you will evaluate, you will do the evaluation that the mouse was initially placed over here, but now this is placed at this location. Okay, so you will evaluate. Okay, oh, the mouse is replaced now. Mouse has been relocated. Okay, it's good. The action is done. Okay, so this, so we have, you know, for each and for action, for human action, whatever we perform, so we have two aspect. Okay, the first is execution and the second is evaluation. What has been executed? Okay, so we perform an action, that is execution is done, and then we analyze our action if that is what we wanted. Okay, then you will do evaluation. Okay, आपको भूख लगी, आपको खाना खाना था, आपने खाना खाया, that is execution what you have done. खाना खाने के बाद में you will evaluate yourself, पेट भरा या नहीं भरा. So you will evaluate yourself what was the action, what you have achieved or not. Okay, so what you wanted to do, so that has been done or not. Okay, so you will evaluate yourself also. So there's the execution part and there's the evaluation part. Remember, for action we have two aspects. One is execution and second is evaluation. I hope you people are understanding. I hope you people are understanding what we are learning. Seven stages of action to aana baki hai. Okay. एक कोई समझा खाली बस. चलो ठीक है. सो वी परफॉर्म एन एक्शन, दैट इज एग्जीक्यूशन, एंड आफ्टर दैट वी एनालाइज, दैट इज वी इवैल्यूएट फॉर द एक्शन व्हाट वी वांटेड टू डू, दैट हैज बीन डन और नॉट. ओके, सो नाउ कम टू द सेवन स्टेजेस ऑफ एक्शन. ओके, सो द वेरी फर्स्ट थिंग व्हिच कम्स इन आवर माइंड, दैट इज फॉर्मिंग द गोल. ओके, सो दीज आर द एवरी एक्शन इज परफॉर्मड इन सेवन स्टेजेस. ओके, एवरी ईच एंड एवरी एक्शन इज परफॉर्मड इन सेवन स्टेजेस. मैंने आपको बोला भूख लगी, खाना खाना है, सो ये आपका भी, आपको आपको मैं पूछूंगा भी, तो आप खुद बताएंगे आफ्टर आफ्टर मेंशनिंग एंड आफ्टर लर्निंग दीज पर्टिकुलर स्टेजेस. ओके, सो दीज सेवन स्टेजेस, आफ्टर लर्निंग दीज सेवन स्टेजेस, यू कैन फाइंड आउट दीज सेवन स्टेजेस फॉर ईच एंड एवरी एक्शन. ओके, सो द वेरी फर्स्ट स्टेज ऑफ एक्शन, ऑफ एन एक्शन इज फॉर्मिंग द गोल. ओके, सबसे पहले गोल क्या फॉर्म किया आपने? आपको भूख लगी, मुझे खाना खाना है. ठीक है, तो खाना खाना है, दैट इज योर गोल, यू हैव फॉर्म योर गोल ऑल्सो. सेकेंड, यू विल डू एग्जीक्यूशन. एग्जीक्यूशन मैंने इसके अंदर बीच में रखा हूँ खाली. एग्जीक्यूशन एक्चुअली उसके बाद में आता है. ठीक है, सो फॉर्मिंग द इंटेंशन, प्लान किया आपने खाना कैसे खाना है, किसे चोरी करके, किसका डब्बा चोरी करना है. ठीक है, यहाँ से हम लोग उठाएंगे और फिर दूसरी क्लास में जाके खाएंगे. सो यू विल प्लान फॉर दैट ऑल्सो. ठीक है, सो यू हैव टू, यहाँ से निकालना है, वहाँ से निकालना है, वहाँ जाए खाना है, कैंटीन में खाना है, नहीं आज बाहर खाएंगे. सो यू विल प्लान योर ओन, देन आफ्टरवर्ड. अच्छा, ये सारी चीजें हम लोग सोचते नहीं, बट एक्चुअली दीज थिंग्स है ना,
एक्चुअली कहीं ना कहीं पे ये चीज आती है, कहीं ना कहीं पे हम लोग चीज सोचते हैं, चोरी करने की बात नहीं है, गोल गोल को फॉर्म करना, देन प्लान करना, देन उसको स्पेसिफाई करना, ओके ये सारी चीजें आपके साइकोलॉजिकल चलती रहती है, बट डोंट यू रियलाइज, ओके आपको दैट विल वर्क। तो आपने थोड़ा स्पेसिफाई किया, ठीक है, देन उसके बाद में आपने परफॉर्म किया, सर योर वीडियो एंड ऑडियो स्टक, ओके हेलो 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 हेलो, एम आई ऑडिबल, एम आई ऑडिबल, एम आई अभी आ रही ना आवाज, चलो ठीक है, आई विल पुट बोथ दी हेड ऑफ इन माय ईयर्स, थैंक यू। सो कहाँ थे हम लोग? So first of all, we have formed the goal, and after that, we have planned for it. And I'll take one example. That example, I have two example. I will take these two example first, and I will ask you people. Then you will tell me कि हाँ भाई कौन-कौन से stages आना चाहिए for each and every task. One by one आएंगे, ठीक है? So first we have formed the goal, then we have planned for it. Okay, plan किया कहाँ जाना है? Canteen में जाना है? नहीं बाहर जाना है? नहीं कहीं और जाना है. Okay, then we will specify कैसे जाना है, क्या खाना है, कितने पैसे हैं, आप स्पेसिफाई किया, देन आफ्टर दैट यू विल एग्जीक्यूट फॉर द एक्शन, आप लोग एक्चुअली परफॉर्म करेंगे, आप लोग पहुंच गए, पहुंचने के बाद में फिर आपने खाए, ठीक है, तो हो गया परफॉर्म, देन नाउ यू विल इवैल्यूएट। आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू एस्पेक्ट ऑफ द यू नो एक्शन, सो द फर्स्ट एस्पेक्ट, द फर्स्ट स्टेज, द फर्स्ट फोर स्टेजेस आर एंड, फर्स्ट फोर स्टेजेस आर कंप्लीटेड, नाउ द नेक्स्ट वन इज इवैल्यूएशन पार्ट, इवैल्यूएशन द फिफ्थ वन इज परसीविंग द स्टेट ऑफ द वर्ल्ड, वी विल परसीव, परसीव मतलब कुछ रिसीव करना, कुछ गेन करना, ठीक है, तो खाना खाने के बाद में क्या होगा आपका? अरे बोलो क्या होगा, खाना खाते नहीं लगता आप लोग, आनम एनर्जी गेन, वाव एनर्जी मिलती खाली, अनम क्या होता है खाना खाने के बाद? पेट भरे, ओके ओके, जस्ट इंटरेक्टिंग, और भूख लगती है, और भूख लगती है खाना खाने, आना आनंद का तो मामला थोड़ा सा टेढ़ा है, उसको जितना खाती है ना उसको और भूख लगती है, इसके लिए मैं पूछ रहा था आनंद को स्पेशली। सो यू विल परसीव, नींद आती है, इसके लिए तो मैं लेक्चर आफ्टरनून में नहीं रखने का बोलता हूँ, कि आफ्टरनून में आप लोग राइस खाते हैं, राइस खाने में आपको एकदम मस्त नींद आती है, वीडियो स्टक हो रहा है बीच में ना बार बार थोड़ा, ठीक है चलो। सो परसीव करेंगे, विल परसीव द स्टेट ऑफ द वर्ल्ड, ओके, सो आफ्टर आफ्टर ईटिंग द मील मील, ओके, या फिर स्नैक्स वगैरह खाने के बाद में आपको लगेगा कि ओके पेट भरा, ठीक है, एनर्जी गेन हुई, पेट भरा, ओके, और यू विल नॉट बी हंग्री एनीमोर, ओके, देन आफ्टरवर्ड यू विल रिफ्लेक्ट, यू विल रिफ्लेक्ट के इंटरप्रेटिंग द स्टेट ऑफ द वर्ल्ड, आप उसको उस चीज को रिफ्लेक्ट करेंगे, समझ लो, बोलेंगे हाँ भाई खाना खाए आज, आज तो एकदम मस्त खाए बोले, आज तो एकदम यहाँ तक खाए, सर यहाँ तक इशारा करके बोलते ना, आप यहाँ तक खाए, सो यू विल रिफ्लेक्ट ऑल्सो, ओके, सो दैट इज द यू नो दिस इज द यू नो वन स्टेज विच इज विच अकर्स इन योर माइंड, बट आप उसको मतलब कहीं कहीं कोई बताता है, कोई नहीं बताता, बट दिस इज वन ऑफ द स्टेज, यू नो दिस इज वन ऑफ द स्टेज विच एक्चुअली अकर्स इन योर माइंड, बट हम लोग को पता नहीं चला, उसको रियलाइज नहीं कर पाए, उसको बोलते भी नहीं हम लोग, कोई कोई बोलता है आनंद जैसे तो बोलते हैं, अरे आज तो एकदम मस्त, उसके बाद में यू विल इवैल्यूएट योरसेल्फ, लास्ट में यू विल कंपेयर, ओके यू विल कंपेयर द टू स्टेज, टू एंड इन द वेरी फर्स्ट स्टेज, इन द वेरी फर्स्ट स्टेज यू विल रिमाइंड दैट कि हाँ पहले तो मैं बहुत भूखी थी, फिर बाद में मैंने खाना खाया, खाना खाने के बाद में फिर अब मैं मेरा पेट भर गया है, ओके आई एम नॉट हंग्री एनीमोर, सो यू विल कंपेयर द टू स्टेजेस, ओके द वेरी फर्स्ट स्टेज, द स्टेज 0 एंड द स्टेज 7, ओके सो बोथ स्टेजेस को अगर आप लोग कंपेयर करेंगे तो आपको लगेगा ओके नाउ आई एम सेटिस्फाइड, ओके सो दीज ऑल आर दीज 7 स्टेजेस, ओके विल टेक वन एग्जांपल, ओके सो जस्ट अगेन आई एम रिपीटिंग, फॉर्मिंग द गोल,
forming the intention, then after that specify, then perform, then specifying the action, executing the action, then perceiving the state of the world. You have to write these actions, sorry, these stages as it is, because these are, very common. और उनको आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है? सो परसीविंग द स्टेट ऑफ द वर्ल्ड, दैट इज परसीव करना, देन इंटरप्रेटिंग द स्टेट ऑफ द वर्ल्ड, दैट इज टू रिफ्लेक्ट व्हाट यू हैव डन एक्चुअली, सो उसको रिफ्लेक्ट करना, एंड आफ्टर दैट यू नीड टू यू यू विल कंपेयर दैट यू विल बी इवैल्यूएटिंग द आउटकम. आउटकम क्या आया? वेट भरा, ठीक है? यू विल कंपेयर विद द हंग्री स्टेट. ओके, तो एक आप एक एक स्टेज पे आप हंग्री थे और एक स्टेज पे आप क्या है, आप यू आर नॉट हंग्री एनीमोर, सो यू विल कंपेयर बोथ द स्टेजेस. ओके, so by remembering these stages, now let us take one more example. You can understand in this way. So this is the problem definition for you. Okay, I'll give 1 minute to you people. I'll give 1 minute to you people. You can just discuss with your mind. Okay, थोड़ा दिमाग में थोड़ा हिलाओ जुलाओ थोड़ा सा, और उसके बाद में मुझे बताओ कि हर स्टेजेस 7 stages क्या होना चाहिए. ओके, यू टाई अलोन एट होम एंड बोर. ओके, आमतौर पर अकेले हो एंड आपको अनम की तरह ओके सो जो so you go and watch a movie. Okay, so though this looks simple, our human brain executed it in the following way. Okay, so the problem definition is that you people are at home. Okay, आप सब अकेले हो घर में, ठीक है? सब घर में और अपने अपने घर पर हो. ओके, और आपको एकदम बोरिंग फील हो रहा है और आपको मूवी जाना है, ठीक है? सो कैसे प्लान उस पर्टिकुलर एक्शन को आप लोग जब परफॉर्म करेंगे तो व्हाट आर द डिफरेंट स्टेजेस ऑफ एक्शन, कैसे कैसे आएंगे? You have 1 minute. This is 12:35. You have 1 minute. Again 12:37 को हम लोग स्टार्ट करेंगे. जस्ट अपने माइंड में सोचो, ठीक है? आई वॉन्ट यू टू आंसर दिस क्वेश्चन. ओके, कैसे करेंगे प्लान? बाय लुकिंग ऑल दीज स्टेजेस. ओके, इनको सामने रखो और अपने जो मैंने प्रॉब्लम डेफिनेशन दिया हूँ उसको आप लोग करो. दिस इज अगेन द वाइवा क्वेश्चन. यू विल बी गिवन विद वन प्रॉब्लम डेफिनेशन एंड देन यू विल बी आस्क्ड टू डू द नीडफुल. ओके, इसका आपने 7 stages बताओ टू इट एज अर्ली एज पॉसिबल. यू हैव 1 मिनट. थर्टी सेकेंड्स. ओके, भागो मत अभी, काम है अभी. इरम फातिमा, इरम प्लीज अनम्यूट योर सेल्फ एंड टेल मी ऑल द स्टेजेस. ओके, मुझे बताओ स्टेजेस क्या होंगे, कौन कौन से स्टेजेस होंगे? आप घर पे बैठे बैठे बोर हो रहे हो और आप प्लान कर रहे हो मूवी जाने का, ठीक है? तो इन सारे में से आप कैसे प्लान करेंगे? चलो तो जल्दी बताओ, टाइम कम है. सिंपल है, कोई टेक्निकल चीज नहीं है, कोई कैलकुलेशन है. ऐसे लिख लिख के आंसर मत बोला था. अच्छा, सोचेंगे कौन सी मूवी देखना है. अनम्यूट योर सेल्फ एंड स्पीक. ओके, तो क्या हुआ, ऑन करके बोलो. सब
के माइक का इश्यू है लैपटॉप में। व्हाट विल बी योर गोल? ओके देयर नॉट नॉट टेल मी। ओके दिस क्वेश्चन टू एवरीवन। ओके व्हाट विल बी योर गोल? गोल गोल क्या है आपका? जस्ट रीड द प्रॉब्लम डेफिनेशन अगेन। यू नो मेनी पीपल डू द मिस्टेक ओवर हियर। ओके यू टायर अलोन अलोन एट होम एंड बोर्ड। नो दिस इज नॉट योर गोल अशरफ, दिस इज नॉट योर गोल। योर गोल इज टू किल योर बोर्डम। ओके बोर नहीं होना है। ओके सो किल द बोर्डम। ओके सो मैंने सामने आपके एक्चुअली ओपन कर दिया। चलो यस यस टू गेट बोर्डम आउट। सो दिस इज योर प्रॉब्लम डेफिनेशन द वेरी फर्स्ट थिंग। चलो अभी टाइम कम है तो चलो उसको फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। सो दिस इज द यू नो गोल। आई वॉन्ट टू किल माई बोर्डम। ओके आपको ऐसे मैंशन करना होगा फॉर ईच एंड एवरी प्रॉब्लम डेफिनेशन। ओके सो your seven stages of action start from the point number one, that is you want to kill your boredom, that is your goal. Okay, second one is about plan. Ho gaya the pehle to goal ho gaya, isko humne plan karna hai. Theek hai, to plan kya karenge? Movie seems to be good idea. Okay, aapne plan kiya, so aapko aapka jo goal tha sirf ye tha ki aapko apna boredom kill karna hai. Okay, but uske liye aapne socha ki what will be the best idea to kill your boredom. I'll go and play the table tennis. No, play the games. No, mobile mein game dekho. Matlab game karna hai nahi. Okay, then Netflix jana hai nahi. Okay, to apne alag alag options aapke dimag mein hai. To aapke dimag mein planning chal rahi hai. Okay, so you will find that movie seems to be a good idea. Okay, to kill it, decide to watch a movie. Then I will. Okay, main isko read nahi kar paya. So planning, the planning part is done. Now you will specify. So you will check for the nearest cinema and the show time. Okay, so that will you will specify to yourself. Okay, ke kaun sa hai, nazdeek mein kaun sa hai, aur what is the timing. So timing and aap log nearest one check karenge. Specify. Then you will do the you will perform. Purchase a ticket and go sit in the movie hall. Okay, so aap gaye ticket purchase kiya, movie hall mein jaake baithe. Okay, yahan tak मतलब आपका हो गया। उसके बाद में नंबर फाइव, यू विल परसीव, यू वॉच द ऑडियो विजुअल इफेक्ट्स ऑफ द मूवी। आपने ऑडियो सुना, वीडियो देखा, उसके इफेक्ट्स, उसके सॉन्ग्स और वगैरह, एवरीथिंग यू यू सॉ एंड यू यू विल परसीव, यू विल रिसीव द ऑडियो एंड विजुअल इफेक्ट्स इन योर। ठीक है, तो आपको आपने उस चीज को परसीव किया। ओके सो दैट इज वन स्टेज, स्टेज नंबर फाइव। देन यू विल रिफ्लेक्ट ऑल्सो, यू इंटरप्रेट द इफेक्ट्स टू योर अंडरस्टैंडिंग। ओके तो कुछ कुछ अगर एक्शन सीन आया सो यू विल रिफ्लेक्ट आल्सो। ओके आपने क्या एक्शन फाइट किया, एकदम उड़ के, एकदम रोहित शेट्टी वाले सीन जो सीन देता है ना, एकदम सब हवा में उड़ रही है गाड़ी और एकदम एक दो सेकंड के लिए सब पूरी कार और सब हवा में रहती है, तो एकदम ऐसा ऐसा सीन था। यू विल रिफ्लेक्ट इट। ओके देन आफ्टरवर्ड यू विल कंपेयर। ओके सो आफ्टर द मूवी यू से योरसेल्फ दैट वाज अ गुड टाइम पास। ओके एंड यू विल कंपेयर कि पहले मैं बोर हो रहा था, अब मैं बोर नहीं। So it is a simple action. कि आपने क्या किया, आपने जाके मूवी देखी, so that it was an action. But for this particular action, we have equal and opposite reaction, right? No, we have these seven stages of we have these seven stages of action. So remember these seven stages. Okay, goal, plan, specify, perform, perceive, reflect, and compare. So GPSPPRC. ये इसका शॉर्ट फॉर्म बना के इसको आप लोग कहीं ना कहीं दिमाग में बैठा लो। ठीक है, दीज आर दी सेवन स्टेजेस ऑफ एक्शन। ओके रिमेंबर दी सेवन स्टेजेस ऑफ एक्शन अगेन, अंडरस्टैंड दिस आल्सो। ओके विल टेक सेकंड एग्जांपल। ठीक है, द सेकंड एग्जांपल, यू आर ड्राइविंग अ नेल इनटू अ पीस ऑफ फर्नीचर। सो यू हैव टू ब्लॉक्स। ओके ट्राई टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम डेफिनेशन व्हाट आई एम सेइंग राइट नाउ। सो यू हैव टू पीसेस ऑफ ब्लॉक। ओके यू हैव टू पीसेस ऑफ ब्लॉक एंड यू वांट टू You want to join these two pieces of furniture, okay? इन दो दो ब्लॉक्स को आपको ज्वाइन करना है। ठीक है, अब ज्वाइन करने के लिए क्या किया, यू आर ड्राइविंग अ नेल इनटू अ पीस ऑफ फर्नीचर। तो एक ब्लॉक को आप दूसरे ब्लॉक पे रख के क्या कर रहे हो, ऊपर से कीला मार रहे हो। नेल, यू आर ड्राइविंग अ नेल इनटू अ फर्नीचर, तो आप कीला ठोक रहे हो विद अ हैमर, आप उसको कीले को ठोक रहे हो। सो ये क्या हुआ, एक एक्शन हुआ। बट फॉर दिस पर्टिकुलर एक्शन you are having seven stages. Let us see what are those different action stages. Now, what will be the goal? Goal kya rehna chahiye aapka?
गोल मस्ट बी टू ज्वाइन और दैट पर्टिकुलर ब्लॉक होल्ड द अनदर ब्लॉक ऑल्सो। ठीक है, जब आप दो ब्लॉक को ज्वाइन कर देंगे या किला मार देंगे तो दोनों ब्लॉक क्या हो जाएंगे, एक साथ में मिल जाएंगे। ओके, सो दैट इज आर गोल। सो दिस नेल हैज टू होल्ड दीज टू ब्लॉक टूगेदर। दे हैव रिटन इन द वेरी यू नो शार्प इंग्लिश, मैम वी आर जस्ट टेलिंग विद द वेरी मतलब रफली एकदम हम लोग उसको बोल रहे हैं। सो दैट विल बी आर गोल। ओके, नाउ हाउ यू विल प्लान दिस लोकेशन सीम परफेक्ट। एक ब्लॉक है, दूसरा ब्लॉक है, तो आप कहाँ पे मारेंगे? फॉर एग्जाम्पल, ये एक आपका ब्लॉक, एक ये आपका दूसरा ब्लॉक। आप बोलेंगे मैं केला यहाँ पे मारूँ, फिर बोलेंगे यहाँ पे मारूँ, फिर यहाँ पे मारूँ। तो आप सोच रहे हो, ठीक है, यू आर प्लानिंग टू योर सेल्फ। ओके, कि कहाँ पर केला मारूंगा सो इट सीम्स गुड, ओके इट सीम्स परफेक्ट। तो आप बोलेंगे नहीं, इफ आई पुट दैट पर्टिकुलर नेल इन टू द मिडल इन टू द सेंटर ऑफ द ब्लॉक देन इट सीम्स परफेक्ट। ओके, तो अगर सेंटर में मारेंगे तो अच्छे से होल्ड करेगा, साइड में अगर मारूंगा तो खाली साइड का होल्ड करेगा, बीच वाला मतलब लेफ्ट वाला उठ जाएगा। यहाँ अगर यहाँ मारते हैं तो ये वाला पार्ट उठ जाएगा। तो उसके लिए आप सोचोगे, प्लान करोगे कहाँ कीला मारना है, तो सेंटर में मारना, ये आपने प्लान किया है। ओके, आफ्टर दैट यू विल होल्ड द नेल एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट। कीले को बराबर ले जाकर सेंटर में रखेंगे। अब इसके बाद में आपका फोर्थ वन, यू विल स्टार्ट परफॉर्मिंग, यू विल हैमरिंग द नेल एंड यू विल ड्राइव इट इनटू द, एक सेकेंड ना, ओके सॉरी। सो द फोर्थ स्टेज ऑफ एन एक्शन टू ड्राइव अ नेल इनटू द पीस ऑफ फर्नीचर विल बी यू नो विल स्टार्ट परफॉर्मिंग, विल स्टार्ट हैमरिंग द नेल इनटू द फर्नीचर। तो आपने कीला रख के प्लान कर लिया, स्पेसिफाई भी कर लिया कहाँ रखना है, और फिर आपने ठोकना चालू किया। ठीक है, आई कैन सी द हैमर स्ट्राइकिंग द नेल एंड हियर द साउंड ऑल्सो, विल परसीव ऑल्सो कि हाँ चलो बराबर, कहीं देखो कहीं कीला मारते हैं। दोज हैव यू नो डन दिस पर्टिकुलर टास्क, तो उनको पता है अगर कीला कहीं रॉन्ग प्लेस पे जा रहा हो तो कुछ साउंड इफेक्ट उसका चेंज हो जाता है। ठीक है, इफ इट इज गोइंग प्रॉपरली एंड इट इज गोइंग स्ट्रेट देन उसका साउंड भी अलग होता है। सो वी विल परसीव ऑल्सो, ठीक है, बाई स्ट्राइकिंग द नेल इनटू द फर्नीचर यू विल परसीव यूजिंग द ऑडियो, यहाँ प्रॉपरली जा रहा है और आपका हाथ भी रखा हुआ है और बराबर आप देख भी रहे हो। सो विथ योर विजुअल एंड ऑडियो आप उसको परसीव करोगे। ओके, एंड आफ्टर दैट दिस नेल सीम्स टू बी गोइंग इन स्ट्रेट, यू विल रिफ्लेक्ट। ओके, हाँ पूरा पूरा जाने के बाद में ओके द नेल हैज गॉन यू नो स्ट्रेट। और लास्ट में एट द एंड आई मूव द ब्लॉक टू चेक इफ द नेल हैज फास्टेंड देम टुगेदर और नॉट, क्योंकि यू विल कंपेयर, पहले दोनों ब्लॉक अलग अलग थे, अब नेल इंसर्ट करने के बाद में दोनों ब्लॉक क्या हो गए, फास्टेंड हो गए। नाउ आई कैन नॉट रिमूव दैट पर्टिकुलर ब्लॉक। ओके, सो एज इन दिस वे यू कैन कंपेयर ऑल्सो। ओके, सो दीज आर दी सेवन स्टेजेस ऑफ एक्शन। यू नीड टू टेक मोर एंड मोर एग्जाम्पल इन योर माइंड ओनली एंड यू कैन प्लान योर सेल्फ। ओके, बिकॉज दिस क्वेश्चन मे आस्क एन एग्जामिनेशन दैट इज वाइवा क्वेश्चन और आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट दी सेवन स्टेजेस ऑफ एक्शन। ओके, इन द नेक्स्ट लेक्चर विल स्टार्ट विद द गल्फ ऑफ एक्सिक्यूशन एंड गल्फ ऑफ इवेल्युएशन, देन थ्री लेवल ऑफ प्रोसेसिंग दैट इज द विजुअल लेवल, बिहेवियरल लेवल एंड रिफ्लेक्टिव लेवल। ओके, सो टिल देन वी स्टॉप ओवर हियर, लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग।